बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब लोग। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो यहाँ पे जी मॉर्निंग का टाइम है, तकरीबन 7:30 बजे का। बच्चे रेडी हो चुके हैं स्कूल जाने के लिए और नाश्ता भी कर चुके हैं। अच्छा, नाश्ता क्या करना यार, बच्चे मॉर्निंग में नाश्ते के लिए ना इतना तंग करते हैं ना, ये नहीं खाना वो नहीं खाना। और मेरी कोशिश होती है कि बच्चों को ना सुबह नाश्ता लाजमी करवा के मैं भेजूँ। और बच्चों ने आज बस दही खाया था और साथ एक पीस ले लिया था ब्रेड का। दोनों ने यही आज नाश्ता किया था। तो बस यहाँ पे बच्चे जो है ना अपने बाबा का वेट कर रहे थे। वो ऊपर थे छत पे थोड़ा काम कर रहे थे, जैसे आते तो बच्चों को स्कूल छोड़ आएंगे। अच्छा, हमारे घर में ना नाश्ते में ब्रेड जो है ना बहुत कम खाई जाती है। कभी कभार ऐसा चेंज करने के लिए ना हम नाश्ते में ले लेते हैं। अदरवाइज़ सभी को ना पराठा मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में पसंद होता है। तो बच्चे जो है ना, क्योंकि सुबह उठते हैं, उठते साथ आपको पता है खास तौर पर गर्मियों में पराठा खाने को उठते साथ दिल नहीं करता। तो इस वजह से बच्चे जो है ना दही और ब्रेड खा गए थे। यहाँ पे मेरी बेटी जो है ना वो माशाल्लाह से उठ गई थी, तो वो कह रही थी मम्मा मुझे ना थोड़ा डिफरेंट नाश्ता बना के दे। मैंने कहा क्या खाना है, तो उसने फिर मुझे ना जी यहाँ पे चीज़ का स्लाइस ला के दिया। तो वो कहने लगी मुझे ना पराठे के अंदर ये रख के ना इस तरह से ये बना दे। तो मैंने कहा चलें ये मैं बना देती। अच्छा, थोड़ा बहुत चेंज कर ले ना नाश्ते में, तो टेस्ट काफ़ी डिफरेंट हो जाता है। तो बस यहाँ पे पराठा हो चुका है रेडी, मैंने तवे पर डाल दिया। अच्छा, यहाँ पे ना मेरे से एक मिस्टेक हो गई थी कि जब मैं रोटी पराठा बना रही थी ना, तो मुझे उसी वक्त ना ये धनिया थोड़ा सा मैंने ऊपर लगाना था, ताकि जब मैं तवे पर डालती वो फिर नीचे जो साइड है ना वो नीचे आ जानी थी धनिए वाली। तो जब फिर मैं उसको टर्न करती वो फिर मतलब फ्रंट साइड आ जानी थी ऊपर की साइड पे, लेकिन मुझे याद ही नहीं रहा। फिर मैंने तवे के ऊपर जब डाली फिर मैंने ऊपर थोड़ा थोड़ा लगा दिया था। अब ये उल्टी साइड हो जाएगी जब इसको मैं नीचे करूँगी। तो बहरहाल जी यहाँ पे मैंने डाल दिया था ऑयल, क्योंकि देसी घी जो है ना ख़त्म हो चुका था। तो अभी जो है ना हमें ऑयल से ही गुजारा करना पड़ेगा। अच्छा, अगर आप चाहें ना इस स्टेज पे एक एग भी डाल सकते हैं, पराठे के ऊपर ही डाल दें, आप इसको टर्न करें तो जो है ना बहुत ही मज़े का आपका एग वाला पराठा विद चीज़ जो है ना रेडी हो जाएगा। क्योंकि बच्चों को ना ब्रेकफास्ट में थोड़ी वैरायटी चाहिए होती है। अगर थोड़ा सा डिफरेंट थोड़ा सा प्यारा करके उनको नाश्ता सर्व करेंगे ना, तो बच्चे फिर बड़े शौक से खा लेते हैं। अच्छा, ये है जी फाइनल लुक पराठे की। अभी मैं आपको ना अंदर से भी चेक करवाती हूँ खोल के। और मैंने भी थोड़ा सा टेस्ट किया था, काफ़ी मज़े का बना था। आप चाय के साथ भी ले सकते हैं इसको। और एग जो है ना मैंने इस वजह से ऐड नहीं था क्योंकि मेरी बेटी ने दही के साथ खाना था, तो इस वजह से फिर मैंने ऐड नहीं किया था। तो आप एग ऐड करें, बच्चों को बना के दें, बच्चे बहुत खुश होंगे। लंच बॉक्स में भी आप बच्चों को दे सकते हैं बना के। और नाश्ते से फ़ारिग होने के बाद मैंने रूम वगैरह जो थे ना वो सेट कर लिए थी। फिर बाहर सेन से भी सारी चीज़ें वगैरह मैंने समेट ली थी। और हेल्पर का मैं वेट कर रही थी, अभी नहीं थी। फिर मैं आ गई थी ड्राइंग रूम में। यहाँ पे थोड़े कपड़े पड़े हुए थे, मैंने वॉश किए थे एक दिन पहले। तो मैंने कहा चलें तब तक ना मैं ये तय करके रख लेती हूँ, टाइम इस तरह मेरा जो है ना वेस्ट ना हो। और कुछ कपड़े जो है ना दूसरे सोफे पे जो पड़े हुए हैं, ये मेरी बेटी ने तैयार लगाए थे। अभी इन सबको मैं समेट लूँगी। इसके बाद ये अभी यहाँ पे मैं लंच की तैयारी कर रही हूँ। लंच में आज मैं बना रही थी मूंग की दाल। और मूंग की दाल मेरा बेटा जो ना ले आया था धुली हुई, क्योंकि मैं छिलकों वाली जो मूंग की दाल होती है ना वो बनाती हूँ। तो मैंने कहा पता नहीं अब ये कैसी बनती है, बहरहाल ठीक बनी थी, मज़े की बन गई थी। तो मैंने कहा अब इसको वापस भेजूँगी। फिर आ गई वो कहीं आगे से लेके आया था, दूर से कह रहा था मम्मा जो हमारे पास शॉप है ना वो बंद थी, तो मैं काफ़ी आगे से लेके आया हूँ। तो मैंने कहा चलें फिर रहने दें, मैं यही बना लेती हूँ। बहरहाल सभी ने खा ली थी। वैसे मेरे हस्बैंड कह के गए थे कि माश की दाल बनाना, लेकिन मेरा बड़ा बेटा जो ना वो शौक से नहीं खाता। मेरी कोशिश यही होती है कि मैं लंच में वही चीज़ बनाऊँ जो सब शौक से खा लें। तो बस ये दाल जो है ना साफ़ ही थी, कुछ भी नहीं था अंदर। तो यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से दाल को वॉश करके कढ़ाई में पानी डाल के ना चढ़ा दिया था, पकने के लिए रख दी थी दाल। ये दाल जो ना बहुत इजी तरीके से मैं पकाती हूँ। यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया कढ़ाई में, दाल को वॉश करके वो डाल दिया अंदर। इसमें मैं जस्ट लहसुन जो है ना वो डालती हूँ, आप चाहे साबुत भी डाल सकते हैं। मैंने हल्का सा ना दरदरा सा कूट लिया था। और अच्छा, यहाँ पे ना मैंने कोला सा रखा हुआ, इसी में मैं कूट लेती हूँ क्योंकि मुझे बड़ी मुश्किल लगती है नीचे से। मैं कुंडी मैंने नीचे रखी हुई थी कबड़ में, क्या इतनी बड़ी पत्थर की कुंडी है ना, काफ़ी बड़ी है। तो मैंने कहा क्या उसको निकालूंगी थोड़ा सा। तो मैंने लहसन जो है ना करना है, क्योंकि मेरा जो पिसा हुआ लहसन है ना वो ख़त्म हो गया था। तो मैं बस ऐसे ही, ये बर्फ़ वाला कोला जो है ना हर घर में ऑलमोस्ट होता है, तो मैं इसके अंदर ही डंडे के साथ है ना थोड़ा थोड़ा दरदरा सा कर लेती हूँ। तो इसको मैं हंडिया में ऐड कर लूँगी, तो मुझे काफ़ी ईजी रहता है इस तरह से ना। तो बस इसको मैं हंडिया में डाल दूँगी। बाकी इसमें मैं प्याज वगैरह टमाटर कुछ भी नहीं डालती। और स्पाइसेस में इसमें नमक मिर्च और हल्दी ऐड कर दूँगी। हरी मिर्चें जो है ना थोड़ी सी वो कट करके ऐड कर दूँगी। और बस ये ढक्कन लगा के इसको रख देंगे। तकरीबन 15 से 20 मिनट में दाल जो है हमारी रेडी हो जाती है। इसके बाद इसमें मैं जो है ना तड़का लगा दूँगी प्याज का, और हरा धनिया डाल दूँगी। और बहुत ही मज़े की यमी सी दाल बनती है। और जैसे मैंने हंडिया चढ़ाई ना, फिर हेल्पर आ गई थी। फिर मैंने उन्हें बोला कि आप ना बाहर की क्लीनिंग जो है ना वो पहले कर लें, तो तब तक हंडिया जो है ना वो रेडी हो जाएगी। फिर बर्तन वैसे भी आज मैंने
ना थोड़े कम ही थे, तो मैंने कहा वो फिर आप बाद में वॉश कर लीजिएगा, फिर साथ स्टोव जो है ना ये भी, इसकी भी क्लीनिंग हो जाएगी। क्योंकि जब हंडिया वगैरह किचन में बन रही हो ना, फिर किचन में बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है, क्योंकि हमारा पोर्शन भी ऊपर वाला है ना, ऊपर वाले पोर्शन में हम रहते हैं। तो आपको पता है, जो लोग ऊपर वाले पोर्शन में रहते हैं उनको पता होगा कि ऊपर वाला पोर्शन बहुत गर्म होता है। और यहाँ पे जी दाल हो चुकी थी रेडी, कंप्लीट कुक हो चुकी थी, और प्याज का मैंने लगा दिया था तड़का। फिर लास्ट में इसमें थोड़ा सा हरा धनिया हम डाल देंगे, और दाल जो है ना हमारी डन है। इसके बाद मैंने बच्चों को बना दिए थी रोटियां भी साथ ही, और मेरी बेटी ने 2 जो है ना शामी भी फ्राई किए थे। वो कह रहे थे मम्मा मुझे ना शामी भी खाने हैं साथ, तो मैंने कहा चलें आप 2 अपने लिए रेडी कर ली। और यहाँ पे जी फिर मैंने अपने हस्बैंड को ऑफिस के लिए भी 2 सालन था ना वो निकाल के दे दिया था, रोटियाँ वो बाज़ार से ले लेते हैं। तो खाना खाने के बाद बच्चे फिर चले गए थे एकेडमी, और फिर जी मेरा काम हो गया था स्टार्ट, क्योंकि मैंने काफ़ी दिनों से ना सोचा हुआ था कि मैं ना फ्रिज की क्लीनिंग करूं, क्योंकि बच्चों ने बहुत ही, वो कहते हैं ना, तमच्चड़ मचाया हुआ था फ्रिज का। तो मैंने कहा आज तो लाजमी क्लीनिंग करनी है, जो मर्ज़ी हो। तो बस यहाँ पे मैंने तो खाना नहीं था खाया, क्योंकि मेरा दिल नहीं था कर रहा आज। तो मैंने कहा चले मैं ना बाद में खा लूँगी। तो सबसे पहले जो फ्रिज की सारी चीज़ें जो थी ना मैंने बाहर निकाल ली, ताकि फिर मैं ना आराम से तसल्ली के साथ सारी फ्रिज की ना क्लीनिंग कर सकूं। और इसके बाद फिर मैंने जो फ्रिज के अंदर शेल्फ्स वगैरह बाकी चीज़ें सारी मैंने उनको निकाला, ताकि उनको मैं अच्छे तरीके से वॉश कर सकूं। अच्छा, ये जो फ्रिज है ना इसकी जो शेल्फ्स है ना वो शीशे की हैं, तो इनको धोते हुए ना थोड़ा सा मतलब कि ख्याल करना पड़ता है, क्योंकि पहले जो फ्रिज थी ना मेरी वो उसकी प्लास्टिक की थी, तो वो मैं ईजीली धो लेती थी। लेकिन इनको ना थोड़ा-सा मतलब एहतियात से धोना पड़ता है। वैसे मेरी आदत है, मैं बर्तन वगैरह भी जब वॉश कर रही होती हूँ ना, नीचे मैंने मतलब टॉवल का जो कपड़ा है ना पीस, वो मैंने लाज़मी रखा होता है। तो बस यहाँ पे जी अच्छा, मैंने ना पहले भी 1-2 बार इस फ्रिज को, ये मेरी फ्रिज नई है, इसको मैंने पहले भी 1-2 बार वॉश किया था। लेकिन ये साथ जो ये इन्होंने दी होती है ना, ये स्टिक्स सी होती हैं सपोर्ट के लिए फिक्स की होती हैं इन्होंने, तो ये मैंने नहीं थी उतारी। तो आज मैंने ये भी उतारी थी साइड से, तो नीचे इतना मतलब कि गंदी हुई थी ना बहुत ज़्यादा। तो फिर मैंने इनको उतारा, बड़ी मुश्किल से मैंने उतारा था इनको। लेकिन ये था कि अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए कितने निशान पड़े हुए हैं। तो इनको फिर मैंने ना, वैसे इजीली साफ़ हो गए थे, ज़्यादा नहीं थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा 2 बार अभी नहीं थी ना, तो इतने ज़्यादा मतलब ये जमे हुए नहीं थे, तो ईज़िली साफ़ हो गए थे। तो ये जो स्टिक थे ना इसके अंदर भी मैं अभी आपको दिखाती हूँ, इतना गंद था ना। तो पहले मुझे ये था शायद ये नहीं उतरते, लेकिन मैंने ट्राई किया तो फिर उतर गया था। तो फिर मैंने इसके अंदर पहले तो ये साफ़ ही नहीं था हो रहा, ये जो वाइट कलर की स्टिक सी है ना, तो इसके अंदर हैंड तो जा नहीं सकता। फिर मैंने इसको बड़ी मुश्किल से जो ब्रश होता है ना, टीथ ब्रश, उसके साथ मैंने किया, लेकिन वो भी अंदर तक नहीं जा रहा था। तो फिर मैंने जो टूथ पिक होता है ना वो लेके ना एक, उसके साथ फिर मैंने ना अंदर से इसको वॉश किया था। और ये देखिए अभी कितना साफ़ सुथरा अच्छे तरीके से वॉश हो गया था, साफ़ सुथरा हो गया था। अच्छा, फ्रिज को ना मैंने सारा जो साफ़ किया ना एक ही क्लीनर से किया, जो मैंने पिछली वीडियो में किचन की टिप्स मैंने आपके साथ शेयर की थी ना, जो फर्स्ट वाली मेरी वीडियो थी ना उसमें मैंने शेयर किया था, जिसमें मैंने सिरका ऐड किया था, उसमें मीठा सोडा और थोड़ा सा जो लिक्विड जो होता है ना जिसके साथ हम बर्तन वगैरह वॉश करते हैं, कोई भी जो आप यूज़ करते हैं, लेमन मैक्स जो भी आप यूज़ करते हैं, वो थोड़ा सा डाल के ना वो मैंने बनाया था। उसी के साथ जो है ना मैंने सारा ये फ्रिज जो है ना अपना क्लीन किया था, और बहुत अच्छे तरीके से क्लीन हो गया था। इसके बाद जी फिर मैंने जो है ना पानी, खुला पानी मैंने डाल के ना अच्छी तरह से फ्रिज को धोया था, वॉश कर लिया था। इसके बाद जी फिर मैंने एक कपड़ा लिया था टॉवल का, और ये जो टॉवल है ना ये मैंने सेपरेट रखा हुआ है, जस्ट इसके साथ मैं फ्रिज को ड्राई करती हूँ। ये मैं शेल्फ्स वगैरह पे यूज़ नहीं करती। कपड़ा जो है ना, जो भी आप लें, टॉवल अगर आपके पास नहीं है कोई भी ले, लेकिन साफ़ सुथरा कपड़ा होना चाहिए। तो बस उसके साथ फिर फ्रिज को अच्छी तरह से मैंने ड्राई कर लिया था, और बाकी चीज़ें जो थी ना वो भी मेरी तब तक जो है ना ड्राई हो गई थी, लेकिन फिर भी मैंने उनको ना एक बार टॉवल के साथ अच्छी तरह से ड्राई कर लिया था। फिर मैंने फ्रिज के अंदर उनको सेट किया था, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से फ्रिज की ना क्लीनिंग हो गई थी। अच्छा, अगर आपको इस तरह से कोई काम कर लेना, आप खुद भी बहुत ज़्यादा मुतमईन हो जाते हो काम करने के बाद ना। तो बस यहाँ पे फाइनली जो चीज़ें अंदर लगाने वाली थी वो लगा दी थी मैंने, और जो रखने वाली थी वो भी मैंने रख दी थी। इसके बाद मैं थक भी बहुत ज़्यादा गई थी, फिर मैंने खाना वाना खाया। इसके बाद बच्चे आ गए थे एकेडमी से, फिर मेरी बेटी ने बनाई थी चाय, क्योंकि इतना काम करने के बाद फिर चाय तो बनती है ना। तो बस ये आज का व्लॉग यहीं तक था। उम्मीद करती हूँ आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। व्लॉग अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे इंशाल्लाह जल्द नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।